अस्सलाम वालेकुम वीवर्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के फज़ल व करम से आप सब ठीक होंगे। आज मैं आपके लिए लाई हूँ देगी यखनी पुलाव की इतनी आसान और मज़ेदार रेसिपी कि एक बार ट्राई करने के बाद ये आपकी और आपके घर में सबकी फेवरेट डिश बन जाएगी। इस देगी स्टाइल यखनी पुलाव की रेसिपी अच्छे से समझने के लिए वीडियो पूरी देखिएगा। तो चलें जी, रेसिपी स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले हमने 1 किलो बीफ गोश्त लेकर इसे वॉश कर लिया है। पुलाव के लिए हमने यखनी मसाला तैयार करना है, तो इसके लिए हमने पैन में गोश्त डालकर साथ ही एक मीडियम साइज़ का प्याज, एक लहसुन की गड्डी छीलकर और 1 इंच अदरक काट कर डाल देंगे। साथ ही जो मसाले हमने इसमें डालने हैं वो हैं 2 तेज़पात, 2 बादियान के फूल, हाफ़ टेबल स्पून ज़ीरा, 1 टेबल स्पून सौंफ, 2 दालचीनी के टुकड़े, 4 छोटी इलायची के दाने और हाफ़ टेबल स्पून धनिया। लास्ट में 1/4 चौथाई चम्मच साबुत काली मिर्च। ये सारे मसाले आपने गोश्त में ऐड कर लेने हैं। गोश्त को अच्छे से गलाने के लिए इसमें 2 लीटर यानी कि 8 गिलास पानी। अगर आपके पास प्रेशर कुकर नहीं है तो इस तरीके से आप आसानी से मज़ेदार यखनी भी तैयार कर लेंगी और आपका गोश्त भी अच्छे से गल जाएगा। नेक्स्ट इसमें 2 टेबलस्पून नमक के डालकर इसे 20 मिनट के लिए दम पे रख देंगे ताकि हमारा गोश्त भी अच्छे से गल जाए और यखनी भी तैयार हो जाए। हाँ जी, गोश्त के 20 मिनट कंप्लीट हो चुके हैं। गोश्त को हमने अलग कर लिया और साथ ही यखनी को भी छान कर अलग कर लिया है। अब पुलाव का देगी मसाला तैयार करेंगे। इसमें 1 कप घी डालकर 2 दरमियाने साइज़ के प्याज काट कर डाल देंगे। प्याज़ों को हमने गोल्डन ब्राउन कर लेना है। तकरीबन 3 से 4 मिनट में ही आपके प्याज गोल्डन ब्राउन होना स्टार्ट हो जाएंगे। जब तक प्याज गोल्डन ब्राउन हो रहे हैं, मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके मुझे सपोर्ट ज़रूर कीजिएगा ताकि मेरी इसी तरह की मज़ेदार वीडियोस आप तक सबसे पहले पहुंच सकें। प्याज गोल्डन ब्राउन होने लग गए हैं। तकरीबन इसमें से आधा चम्मच प्याज हम गार्निशिंग के लिए निकाल लेंगे और बाकी प्याज़ों में थोड़ा सा यानी कि जितना आप वीडियो में देख रही हैं पानी डालकर मिक्स कर देंगे। नेक्स्ट इसमें डालेंगे 2 टेबलस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट। इन्हें अच्छे से पानी के साथ मिक्स कर लेंगे। नेक्स्ट इस मज़ेदार यखनी पुलाव के लिए हमें चाहिए होगा 2 दालचीनी के टुकड़े, 3 छोटी इलायची, 1 टेबलस्पून काली मिर्च, 2 तेज़पात, 1 टेबलस्पून सूखा धनिया, 1 टेबलस्पून कुटी हुई लाल मिर्च, 1 टेबलस्पून ज़ीरा, 2 बादियान के फूल, 1 बड़ी इलायची और लास्ट में 4 लौंग के दाने और साथ ही 2 दरमियाने साइज़ के टमाटों की प्यूरी करके इन फ्राइड प्याज़ों में मसालों के साथ मिक्स कर देंगे। 1 से 2 मिनट तक इन्हें अच्छे से मिक्स करने के बाद मसाले में गोश्त डाल देंगे। गोश्त को इस सारे मसाले के साथ इतने अच्छे से मिक्स करेंगे कि मसालों का सारा फ्लेवर गोश्त में आ जाए और खाने वाले आपकी तारीफ़ करने पर मजबूर हो जाएं। नेक्स्ट इसमें 2 टेबलस्पून नमक डालकर मिक्स कर देंगे। गोश्त का मसाला तैयार हो चुका है। अब हमने अपने पुलाव तैयार करने हैं, तो इसके लिए गोश्त में यखनी डालकर साथ ही 1 टेबलस्पून पिसा हुआ गरम मसाला डालेंगे और पुलाव बनाने के लिए हमने 3 गिलास सुपर सेला चावल लेकर पहले इन्हें 1 घंटे तक भिगो कर रखा था और फिर इन्हें वॉश करके यखनी के मसाले में डाल देंगे। चावल डालकर साथ ही इन्हें 20 मिनट के दम के लिए रख देंगे ताकि चावल यखनी के पानी में अच्छे से पक जाएं। हाँ जी, तो यखनी का पानी सूखने लग गया है यानी कि हमारे चावल पकना तैयार हो गए हैं। इसलिए नेक्स्ट अब इसमें 3 बड़ी हरी मिर्चें, 3 छोटी हरी मिर्चें और 3 से 4 कड़ी पत्ते और पुदीने के पत्ते डालकर मिक्स करके चावलों को दम पर रख देंगे। चावल दम पर रखने से पहले हम इस पर गार्निशिंग के लिए जो हमने शुरू में फ्राइड प्याज निकाले थे वो डाल देंगे। साथ ही बिल्कुल देगी स्टाइल लुक देने के लिए 1 टमाटर बारीक स्लाइसिस में काट कर इस पर रख देंगे। लास्ट में पुदीने के पत्ते और कड़ी पत्ते भी डाल देंगे। हाँ जी, तो अब इंतज़ार होने वाला है ख़त्म, क्योंकि हमारा बहुत ही मज़ेदार देगी स्टाइल यखनी पुलाव होने वाला है तैयार। चावलों को हमने 15 मिनट के दम के लिए रख दिया है, तो मिलते हैं 15 मिनट बाद। हाँ जी, 15 मिनट का दम कंप्लीट हो चुका है। हाँ जी, तो माशाल्लाह से ये है हमारे देगी स्टाइल बीफ वाइट पुलाव की फ़ाइनल लुक।
एक बार आप मेरे कहने पर ये रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिएगा और इसके बाद आपको और आपके घर वालों को ये रेसिपी इतनी ज़्यादा पसंद आएगी कि वो हमेशा आपसे यही बीफ पुलाव बनाने का कहेंगे। मेरी पूरी कोशिश थी कि रेसिपी आपको आसान और इजी स्टेप्स के साथ समझा सकूं, लेकिन फिर भी आपको कोई भी बात समझ नहीं आई हो तो आप कमेंट करके पूछ लीजिएगा। इंशाअल्लाह मैं आपको अच्छे से गाइड कर दूंगी और फिर आपने याद से कमेंट करके मुझे बताना है कि आपके घर वालों को या फिर दावत में आपके मेहमानों को ये बीफ वाइट पुलाव कितना ज़्यादा पसंद आया है। वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर किया करें, इससे हमें मोटिवेशन मिलती है और हम आपके लिए इसी तरह की और मज़ेदार वीडियोस लेकर आते हैं। वीडियो को एंड तक देखने के लिए आपका बहुत सारा थैंक यू और मुझे इतना सपोर्ट करने के लिए आपके लिए मेरी तरफ से बहुत सारी दुआएं कि अल्लाह ताला आपको दुनिया व आखिरत दोनों जहानों की खुशियाँ नसीब करे। आमीन। मिलते हैं अगली वीडियो में। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।